गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइज, मैं हूं देवपाल और आज की इस वीडियो में गाइज मैं जो है आपको अपने इस प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूं। सो अभी गाइज आप यहां पे जिस प्रोडक्ट को आप देख रहे हैं ये जो है नॉइस कंपनी का ब्लूटूथ सपोर्ट कॉलिंग स्मार्ट वॉच है फ्रेंड। तो गाइज इसी वॉच को मैं आपको इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा और इसके क्या फीचर्स हैं, उसको आप कैसे यूज करेंगे, इसको अपने फ़ोन से कैसे कनेक्ट करेंगे, ये सब मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो आप कंप्लीट डिटेल्स के लिए आप इस वीडियो के साथ बने रहिए और वीडियो को कंप्लीट देखिए। तो अब चलिए गाइज मैं आपको इस वॉच के बारे में सभी स्पेसिफिकेशन को पूरी डिटेल्स के साथ बताता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो वॉच है फ्रेंड, ये जो है नॉइस कंपनी का है और यहाँ पे गाइज ये जो वॉच है ये जो है कलर फिट आइकन पुश का मॉडल है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कॉलिंग स्मार्ट वॉच। अब चलिए मैं आपको इस वॉच के स्पेसिफिकेशन के बारे में दिखाता हूँ। तो अब देखिएगा जी, यहाँ पे ये जो वॉच है इसका जो स्क्रीन साइज है वो यहाँ पे 1.69 इंच है और यहाँ पे देखिए इसी में आपको कॉलिंग फंक्शन भी मिल जाएगा इस वॉच में बीटी वाला। और फिर इस वॉच का जो बैटरी बैकअप है वो आपको यहाँ पे 7 डेज का मिल जाएगा। और यहाँ से देखिए आपको यहाँ पे ऑटो ऑक्सीजन मॉनिटर भी मिल जाएगा, यानी कि ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटर भी मिल जाएगा। आप इससे अपना बीपी भी चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए आपको 24/7 हार्ट रेट मॉनिटर का भी ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाएगा कि आप यहाँ से अपने हार्ट का पल्स वगैरह आप यहाँ चेक कर सकते हैं। और यहीं पे देखिए आपको यहाँ पे मल्टी स्पोर्ट मोड मिल जाएगा कि आप कितने जो है दिन में कितना एनर्जी आप कैलोरी बर्न करते हैं या फिर यहाँ पे आपको अपना कितना स्टेप करते हैं, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। साइकिलिंग और रेसिंग का ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अभी गाइस यहाँ पे इसका स्पेसिफिकेशन हुआ। तो अभी चलिए मैं जो है आपको इससे जो है इसके ऊपर का जो पन्नी है इसको निकाल के आपको आगे दिखाता हूँ। सो अभी देखिएगा जी, यहाँ से मैं जो ऊपर का पॉलीथीन होता है उसको यहाँ पे रिमूव कर चुका हूँ। अब चलिए मैं जो अपने इस वॉच को यहाँ से ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। सो अभी देखिएगा जी, मैं जो है ऊपर का जो रैपर है यहाँ से इसको निकाल चुका हूँ। तो अभी देखिए आपको यहाँ पे मेरा वॉच आपको दिख रहा होगा। तो अभी चलिए मैं जो है इसके अंदर का आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ। तो अब यहाँ से देखिएगा मैं अपने इस वॉच को इस रैपर से पूरी तरह से बाहर निकाल लिया हूँ। तो अभी मैं इस वॉच को यहाँ पे बाहर रखता हूँ यहाँ पे साइड में। उसके बाद मैं आपको अंदर दिखाता हूँ मुझे क्या मिला हुआ है। तो अभी देखिएगा जी जो है यहाँ पे इसका जो ये मैग्नेटिक केबल चार्जर है, यानी फिर ये जो है इस वॉच को चार्ज करने के लिए जो केबल है इसी के थ्रू ये जो हमारा स्मार्ट वॉच होगा वो चार्ज होगा। तो चलिए इसको ओपन करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो अभी देखिएगा जी यही जो मेरा यहाँ पे मैग्नेटिक केबल चार्जर है और इस वॉच को चार्ज करने के लिए तो ये जो डाटा केबल है फ्रेंड इसको अपने फ़ोन के चार्जर में अटैच करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे जो पिन दिख रहा है इसको अपने वॉच के साथ आप कनेक्ट करेंगे तो जो आपके स्मार्ट वॉच होगा वो यहाँ पे चार्ज हो। तो चलिए इसको मैं साइड में रखता हूँ। उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ क्या मिला हुआ है। तो अभी देखिएगा यहाँ पे ये जो है नॉइस ब्रांडिंग का यहाँ पे आपको स्टिकर मिल जाता है। तो चलिए इसको भी मैं यहाँ साइड में रखता हूँ। और अभी आप ये जो अंदर देख रहे हैं फ्रेंड, ये जो है आपको इसका मैनुअल गाइड मिल जाता है। आप इसके थ्रू आपको जो यहाँ पे इसके बारे में सभी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, तो आप इसको रीड कर सकते हैं। फिलहाल इसको मैं साइड में रखता हूँ और यहाँ पर अब मैं आपको अपने वॉच को दिखाता हूँ और उसके कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में आपको दिखाता हूँ। तो अभी देखिएगा जी यहाँ से मैं अपने इस वॉच को यहाँ से बाहर निकाल रहा हूँ। सो अभी देखिएगा जी ये जो वॉच है इसका ये जो कलर है फ्रेंड वो जो है ग्रे सिल्वर कलर का है। तो ये जो कलर है फ्रेंड मुझे काफ़ी अच्छा पसंद आया, मुझे काफ़ी प्यारा कलर लगा, यहाँ पे काफ़ी प्रीमियम कलर है। तो इसलिए ये जो है दोस्तों मैं पर्सनली अपने लिए इस कलर का जो वॉच है इसको परचेज किया हूँ। तो चलिए फ्रेंड अब अभी आपको जो इस स्मार्ट वॉच के ऊपर जो यहाँ पर आपको स्टिकर शो हो रहा है इसको रिमूव करके मैं आपको आगे दिखा रहा हूँ। तो अभी यहाँ से मैं अपने इस वॉच के ऊपर से सभी यहाँ से पॉलीथीन रिमूव कर चुका हूँ। अभी देखिएगा जी ये जो इसका साइड का जो ये बॉडी है पूरी तरह से मेटल बॉडी है, तो काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। यहाँ पे इस प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। और यहाँ से देखिए जो बैक साइड है यहाँ पे आपको सेंसर मिल जाएगा, हार्ट मॉनिटर रेट का सेंसर वगैरह आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे भी आपको जो ये 2 पिन शो हो रहा है येलो कलर में, इसी पे जो आपको मैग्नेटिक चार्जिंग केबल था उसी पे यहीं पे कनेक्ट होकर आपका जो ये वॉच होगा वो चार्ज होगा। तो अब गाइस यहाँ से इसका तो ये तो ओवरव्यू रहा। अब चलिए मैं आपको इस वॉच के बारे में कुछ और फीचर्स बताता हूँ। अब फ्रेंड आपको इस वॉच में ये जो बटन शो हो रहा है एक तरह से फ्रेंड आप ये बटन जो है पावर बटन का काम करेगा। और देखिए इस बटन पे आपको यहाँ पे नॉइस का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। चलिए गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आप इस वॉच को कैसे स्टार्ट करेंगे। तो अभी आपको जो बटन शो हो रहा है इसको आप प्रेस करके 10 सेकंड के लिए होल्ड करेंगे तो जो ये आपका वॉच है वो यहाँ पे पूरे से एक्टिवेट हो जाएगा, मतलब यहाँ पे ऑन हो जाएगा।
तो देखिए जैसे ही ऑन होगा तो आपके इस स्मार्ट वॉच का जो ब्रांडिंग लोगो होगा वो यहाँ पे शो होगा और इस स्मार्ट वॉच का यहाँ पे जो बार कोड होगा वो यहाँ पे शो होगा। जैसे कि देखिए लिखा हुआ है डाउनलोड द नॉइज़ फिट ट्रैक ऐप। सो गाइज इस वीडियो में मैंने आपको इस वॉच का स्पेसिफिकेशन के बारे में बताया और इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाया। तो अभी गाइज मैं आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने इस वॉच को अपने फ़ोन से कैसे कनेक्ट करेंगे और यहाँ पे ये जो कॉलिंग फंक्शन है इसको आप कैसे इनेबल करेंगे और इसको कैसे एक्सेस करेंगे। तो ये मैं आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल इस वीडियो में मैंने आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाया। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स में।